नमस्कार दोस्तों, आज एक नया नुस्खा बताऊंगी जो घर पे आप बना के खांसी का दवा बना सकते हैं। तो ये हमने तुलसी का पत्ता लिया है, ये हमने लौंग ले लिया है और ये दालचीनी है और ये शहद है जो हमने ले लिया है। तो अब हम कढ़ाई रखेंगे और कढ़ाई को गर्म होने देंगे और उसमें हम ये लौंग भूनेंगे और इसमें लौंग भून के ही डालना है। तो इसे अच्छे से धीरे धीरे करके हम चलाएंगे और लौंग देखिए इस तरह फूलने लगेगा। तो हमने लौंग को निकाल लिया है। अब इसी में हम तुलसी का पत्ता रख देंगे। इससे क्या है, खांसी जब आती है तो बहुत आराम मिलता है गले को, तो इसलिए आप ज़रूर डाल के बनाइए। इसे हम सूखने देंगे इसी तरह धीरे धीरे और खूब अच्छे से सूख जाएगा। ये देखिए हमने जो लौंग भुना था निकाला था, इस तरह हो चुका था। और ये दालचीनी है, ये भी हम उसी में रख दे रहे हैं, हल्का गर्म हो जाएगा। अब एक हम खलबट्टा लेंगे और उसी में हम लौंग को डाल के और भूनेंगे। इसी तरह से हम धीरे धीरे करके इसे भूनेंगे। ये मिक्सर में नहीं पीस सकते क्योंकि बहुत थोड़ा सा है, ज़्यादा होगा तो ज़रूर पीस सकते हैं। और ये हम तुलसी का पत्ता भी डाल दे रहे हैं इसी में। इसे भी ऐसे कूट लेंगे। इसमें दालचीनी भी हम डाल के कूट लेंगे। दालचीनी सर्दियों में बहुत फ़ायदेमंद है, तो आप ज़रूर डालिए। इसे हम अच्छी तरह से भून लेंगे। अगर नहीं इसमें हो रहा है तो आप सिलबट्टे पे भी पीस सकते हैं। तो ये देखिए हमने अच्छी तरह से इसे भून लिया है। बहुत एकदम बारीक पाउडर हमने बना लिया है इसे। ये देखिए कितना बारीक बना हुआ है। अगर अच्छे से भुना रहेगा तो इसका पाउडर बहुत ही अच्छा बनता है। तो अब एक हम लेंगे कटोरिया और उसमें डालेंगे हम शहद, करीब 2.5 चम्मच। तो ये देखिए हमने शहद ले लिया है। अब इसमें हम जो पीसे थे ये देखिए, तो ये भी हम इसी में डाल के और मिक्स करेंगे। इसे इसी तरह ये देखिए मिक्स करिए। आप यकीन नहीं मानोगे, इससे सर्दी और खांसी में तो इतना आराम मिलता है कि आपको क्या हम बताएं। हमारे घर में अक्सर बनता रहता है ये, तो हमने सोचा क्यों ना आप सभी को भी बता दिया दें। हमने दूसरी बार भी डाल दिया है और थोड़ा शहद डाले हैं। सब मिला के 3 चम्मच हमने शहद डाला है और इसे अच्छी तरह से हमने मिक्स कर लिया है। ये देखिए बहुत ही अच्छे से हमने मिक्स कर लिया है। अब एक साफ डब्बे में भर के रख दीजिए और जिसको जब मन करे आप चम्मच से निकाल के और खा लीजिए, बहुत ही आराम मिलता है। तो दोस्तों, अगर मेरा ये नुस्खा अच्छा लगे तो लाइक करना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना